हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सब। तो मैं आज वीडियो तैयार करने के लिए खेत में घूम रहा था। तो घूमते घूमते मैंने क्या देखा, किसी और के खेत से ट्रैक्टर कुछ निकाल रहा है। जब दौड़ के यहाँ पर आया कि भाई क्या निकाल रहा है एक दूसरे खेत से, तो दौड़ के आके क्या देखा, एक दूसरे खेत पे भाई बहुत पुराना पोल उसे खेत के बिल्कुल भाई साइड में गिरा हुआ था, जिससे उस किसान को भाई खेत जोतने में या फिर क्या लो फसल उगाने में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही थी। तो क्या कर रहा है, उस ट्रैक्टर से उस पोल को निकाल के अलग जगह पर शिफ्ट करवा दिया, किसी और जगह पर लगा दिया होगा शायद उस पोल को। लेकिन भाई इस जगह से जैसे निकला था भाई, ट्रैक्टर की पावर देखो भाई, आप लोग शॉक हो जाओगे। হ্যাঁ উঠে যাচ্ছে ওই অনেক খালি হয়ে গেছে এই